तो चैप्टर ममता जेनो अभ्यास सॉल्यूशन तो पेलू प्रश्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए प्रसाद जी ने के ढेर में बिखरी हुई सिल्क की विभूति किसे कहा तो जवाब काशी के उत्तर में धर्म चक्र विहार था उसे मौर्य और गुप्त सम्राटों ने बनवाया था वह उनकी कीर्ति का प्रतीक था लेकिन अब वह खंडर हो चुका था उस भवन के शिखर खंडित हो चुके थे और अब वहां घास और झाड़ियां उग गई थी फिर भी उन टूटी हुई दीवारों और ईंटों में भारतीय शिल्प कला की भव्य झलक देखी जा सकती थी इसे ही प्रसाद जी ने ईंटों के ढेर में बिखरी हुई भारतीय शिल्प की विभूति कहा है बीजू सहन हुमायूं के आदेश का किस प्रकार पालन हुआ वह सही था या गलत अपने विचार स्पष्ट कीजिए तो सहनशाह हुमायूं ने मुसीबत में ममता की झोपड़ी में आश्रय लिया था इसलिए उसकी जगह पक्का घर बनवा देने का आदेश दिया था हुमायूं के बाद उसका बेटा अकबर बना। उसने उन, उस जोपड़ी की जगह एक अष्टकोणीय मंदिर बनवाया उस गगनचुंबी विशाल मंदिर में एक शिलालेख पर उसके निर्माता सहनशाह अकबर और अपने पिता हुमायूं का नाम अंकित था ममता का कहीं नाम तक नहीं था પિતા કરક બનવા કરવા નહી વિચાર મમતા કે પ્રતિ અન્યાય ક્યાં ઘણા બધા વિદ્યાર્થી મિત્રો ની છે કે સર પ્રશ્ન જે સોલ્યુશન સાથેના છે તમે જે દર વખતે આપો છો એમાંથી પૂછાય છે તો એમને ક્યાંથી મળશે

जो कहानी के आधार पर मुख्य पात्र ममता के बारे में कहिए तो ममता एक विधवा ब्राह्मण युवती थी लोग उसे छू तक न गया था उसने सवर्ण रूप में शेर शाह द्वारा दिया हुआ उत्कोच ठुकरा दिया था उसे ईश्वर धर्म और हिंदू जाति पर पूरा भरोसा था ईश्वर की इच्छा के विरुद्ध व्यवहार करना उसे पसंद नहीं था वह गीता का पाठ करती थी अतिथि को आश्रय देना वह अपना धर्म समझती थी उसके उज्जवल चरित्र और स्नेहपूर्ण व्यवहार के कारण वह आसपास के गांवों की स्त्रियों में लोकप्रिय बन गई थी। जो तू कहानी के अंतिम वाक्य को हटाकर कहानी का अंत अपने अनुसार कहिए। तो वहां एक अष्टकोण मंदिर बना और उस पर शिलालेख लगाया गया। यह वह स्थान है जहां किसी समय ममता नामक एक दयालु स्त्री की झोपड़ी थी। विपत्ति के समय उस महिला ने संसंसा હુમાયુ કોઈ હુમાયુ કે પુત્ર અકબર નેશ્રય દયાકી મમતા સ્મૃતિમાં મંદિર બનવાયા તો આ રીતે વિદ્યાર્થી મિત્રો સરસ મજાનું જે અભ્યાસ સોલ્યુશન હતું એ અહી પૂર્ણ થાય છે સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન આપણે નેક્સ્ટ વિડીયોમાં જોઈશું ત્યાં સુધી રજા લઈએ અસ્તુ જય જય ભારત